Hello students, good morning. Welcome to Essays Online Classes. Students, we were reading chapter 4, The River Bank of our English literature book as we assessed in our last video. Our topics were summary of 4 to 9 stanzas of this chapter for The River Bank, and students, our next topic was exercise A. Match the columns A and B correctly to complete the sentences, which is page number 33 of this chapter for The River Bank. So students, we have read and explained summary 4 to 9 stanzas of this chapter for The River Bank, and students, we have also read and completed this exercise A, match the columns A and B correctly to complete the sentences, which is page number 33 of this chapter 4 in our English literature book as we said in our last video. And since today's our topics are exercise B, answer these questions, and exercise C, think and answer, which is page number 33 of this chapter for The River Bank. So all students pay special attention in class and listen to my words because firstly we will solve exercise B, answer this question, and after student we will solve exercise C, think and answer in our fair English literature notebook in our 2 days class. Okay, so let's see exercise B. Okay, chapter number is chapter 4 and the name of this chapter 4 is The River Bank. The river means nadi, bank means kinara. The river bank, it's mean nadi ka kinara. Okay, so let's see exercise B. Your exercise B is answer these questions. Answer means उत्तर दीजिए. This means in, questions means प्रश्नों के. Answer these questions, it's mean in प्रश्नों के उत्तर दीजिए. Your first number question of this exercise B is, why did the mole suddenly decide to stop cleaning and come out of his hole? Okay, why means क्यों, did, it's your past independence tense helping verb. The mole means चचूदा, suddenly means अचानक से, decide means निश्चय किया. Okay, to stop means रोकना, cleaning means सफाई, and means और come out means बाहर आना, office hole means अपने बिल से. Why did the mole suddenly decide to stop cleaning and come out of his hole? It's mean मोल ने, इट्स मीन छछूंदर ने अचानक से सफाई को रोकने और अपनी बिल से बाहर आने का निर्णय क्यों लिया. ओके, so students, your first number answer is, the mole had been working very hard all morning to clean his little house and was tired now, so he decided to stop cleaning and came out of his hole. Okay, the mole means छछूंदर. Okay, had been working very hard, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रही थी, बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम कर रही थी, ऑल मॉर्निंग पूरी सुबह पूरे दिन, टू क्लीन हिज लिटिल हाउस अपने छोटे से घर को साफ करने का, एंड वाज टायर्ड नाउ और अब थक गया था. ओके, और अब थक गया था, सो ही डिसाइडेड टू स्टॉप क्लीनिंग एंड केम आउट ऑफ हिज होल. ओके, सो मीन्स इसलिए, ही मीन्स उसने, डिसाइडेड मीन्स निश्चय किया, टू स्टॉप क्लीनिंग इट्स मीन सफाई को रोकने का, एंड मीन्स और केम आउट ऑफ हिज होल और अपनी बिल से बाहर आने का. ओके, the mole had been working very hard all morning to clean his little house and was tired now, so he decided to stop cleaning and came out of his hole. Okay, it's mean छछूंदर पूरी सुबह बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम कर रहा था. ओके, छछूंदर पूरी सुबह बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम कर रहा था अपने छोटे से घर को साफ़ करने के लिए और अब वह थक गया था. ओके, इसलिए उसने सफाई को रोकने और अपनी बिल से बाहर आने का निर्णय लिया. ओके, लेट्स सी सेकंड नंबर क्वेश्चन. योर सेकंड नंबर क्वेश्चन इज, हाउ डिड द मोल फील व्हेन ही saw the river for the first time? Okay, how means कैसे. ओके, डिड, इट्स योर पास्ट इंडिफिनिट टेंस हेल्पिंग वर्ब. द मोल मीन्स छछूंदर, फील मीन्स अनुभव किया, व्हेन मीन्स जब, ही मीन्स उसने, सा मीन्स देखा, सा इट्स द सेकंड फॉर्म ऑफ सी, सी मीन्स देखना, सा मीन्स देखा, द रिवर मीन्स नदी, फॉर द फर्स्ट टाइम इट्स मीन पहली बार. ओके, पहली बार के लिए. तो हाउ डिड द मोल फील व्हेन ही सा द रिवर फॉर द फर्स्ट टाइम? जब मोल ने, इट्स मीन छछूंदर ने पहली बार रिवर को देखा, पहली बार नदी को देखा, तो उसे कैसा फील हुआ, उसे कैसा एहसास हुआ. ओके, उसने क्या अनुभव किया. ओके, कैसा अनुभव किया. तो योर सेकेंड नंबर आंसर इज, द मोल फेल्ट एक्साइटेड एंड जॉयफुल व्हेन ही सा द रिवर फॉर द फर्स्ट टाइम. द मोल मीन्स छछूंदर, फेल्ट मीन्स अनुभव किया. ओके, फेल्ट इट्स द सेकेंड फॉर्म ऑफ फील. फील मीन्स अनुभव करना, फेल्ट मीन्स अनुभव किया, एक्साइटेड मीन्स उत्साहित, उत्तेजित, एंड मीन्स और, जॉयफुल मीन्स हैप्पी, प्रसन्नता, खुश. ओके, व्हेन मीन्स जब, ही मीन्स उसने, सा मीन्स देखा, सा इट्स द सेकेंड फॉर्म ऑफ सी, सी मीन्स देखना, सा मीन्स देखा, द रिवर मीन्स नदी, फॉर द फर्स्ट टाइम मीन्स पहली बार के लिए. ओके, the mole felt excited and joyful when he saw the river for the first time. जब मोल ने पहली बार रिवर को देखा, पहली बार नदी को देखा, तो वो बहुत उत्साहित हुआ और खुश हुआ. ओके, जब मोल ने पहली बार रिवर को देखा, पहली बार नदी को देखा, तो वो बहुत उत्साहित और खुश हुआ. क्लियर. लेट्स सी थर्ड नंबर क्वेश्चन. योर थर्ड नंबर क्वेश्चन इज, व्हाट डिड द वाटर रैट लुक लाइक? व्हाट मीन्स क्या, डिड, इट्स अ पास्ट इंडिफिनिट टेंस हेल्पिंग वर्ब. द वाटर रैट मीन्स पानी चूहा. ओके, पानी में रहने वाला चूहा, आ रैट विच लिव्स इन वाटर. ओके, जो वाटर में भी वो रहता था, अपने होल में भी रहते थे ना, तो लुक लाइक. ओके, तो व्हाट डिड द वाटर रैट लुक लाइक? तो वाटर रैट कैसे दिखता था. ओके, तो स्टूडेंट्स, योर थर्ड आंसर इज, द वाटर रैट लुक्ड लाइक अ टीनी स्टार, had a brown little face with whiskers, small neat ears and thick silky hair. Okay, तो the water rat
इट्स मीन जो रैट लिव करता था वाटर में, ओके। लुक मीन्स दिखता था, लाइक मीन्स की तरह, आ मीन्स एक, टीनी स्टार मीन्स छोटे से स्टार की तरह, छोटे से सितारे की तरह, एट अ ब्राउन लिटिल फेस, ओके। और एक लिटिल ब्राउन फेस उसके था, उसका एक लिटिल ब्राउन फेस था, छोटा भूरा चेहरा था, विज विस्कर्स, इट्स मीन विस्कर्स के साथ में, मूंछों के साथ में, ओके। स्मॉल नीट ईयर्स एंड थिक सिल्की हेयर्स, ओके। इट्स मीन कि स्मॉल नीट ईयर्स थे उसके, छोटे स्वच्छ कान थे, नीट में स्वच्छ, ओके, क्लीन, एंड थिक सिल्की हेयर, ओके। और मोटे सिल्की हेयर थे, और मोटे सिल्की बाल थे, ओके, मोटे रेशमी बाल थे। तो द वाटर रैट लुक लाइक अ टीनी स्टार, हैड अ ब्राउन लिटिल फेस विद विस्कर्स, स्मॉल नीट ईयर्स एंड थिक सिल्की हेयर। इट्स मीन कि वाटर रैट एक छोटे सितारे की तरह दिखता था, ओके। वाटर रैट एक छोटे सितारे की तरह, एक भूरे छोटे फेस जिसमें जिस विस्कर्स के साथ, ओके, मूंछों के साथ, एक छोटा भूरा फेस, और स्वच्छ कान, छोटे कान, और स्वच्छ छोटे कान, और मोटे रेशमी बालों की तरह दिखता था, ओके। तो जो वाटर रैट था उसके ब्राउन लिटिल फेस था, छोटा भूरा उसका चेहरा था, और विस्कर्स के साथ थे, ओके, उसके फेस में विस्कर्स थे, मूछें थी, स्मॉल नीट ईयर्स थे, स्वच्छ छोटे कान थे, और एंड थिक सिल्की हेयर, और मोटे रेशमी बाल थे, ओके। तो वाटर रैट की लुकिंग ऐसी थी, क्लियर। Let's see 4 number question. 4 number question is, what did a water rat tell the mole about the river? Okay, R-I-V-E, river. River means nadi. What did the water rat tell the mole about the river? Okay, what means kya? It's a past indefinite tense helping verb. The water rat means water rat. Tell means kaha. The mole means sachunda. About means बारे में. The river means नदी के. तो what did a water rat tell the mole about the river? तो water rat ने mole से river के बारे में क्या कहा? Okay, पानी में रहने वाले चूहे ने, okay, जो वाटर के पास में रहता था, तो उस वाटर रैट ने छछूंदर से नदी के बारे में क्या कहा, ओके। योर 4 नंबर आंसर इज, द वाटर रैट टोल्ड अ मोल दैट द रिवर वाज like brother and sister to him and that it was his whole life, okay. The water rat, it's mean जो पानी वाला चूहा था, okay, पानी में रहने वाला चूहा था। told means कहा, told it's the second form of tell means कहना, told means कहा, the mole means मोल से, छछूंदर से, that means की, the river means नदी, was means थी, like means की तरह, brother means भाई, and means और, sister means बहन, to him means उसके लिए, and means और, that it was his whole life, okay। और ये उसकी whole life है, उसके पूरा जीवन क्या है, okay। The water rat told the mole that the river was like brother and sister to him and that it was his whole life, okay। WHO वाली whole means संपूर्ण, पूरा, okay। तो वाटर रैट ने मोल से कहा, पानी में रहने वाले चूहे ने छछूंदर से कहा कि नदी उसके लिए भाई और बहन की तरह है, उसके लिए उसका पूरा जीवन है, ओके, उसकी पूरी दुनिया है, ओके। होल वर्ल्ड, इट्स मीन पूरी दुनिया, पूरा संसार। तो वाटर रैट ने मोल से कहा, पानी में रहने वाले चूहे ने छछूंदर से कहा कि रिवर उसके लिए भाई और बहन जैसी थी, ओके। रिवर उसके लिए भाई और बहन जैसी थी, और दैट इट वाज हिज होल वर्ल्ड, ओके। और वह उसके लिए पूरा संसार था, ओके, उसके लिए पूरा वर्ल्ड था, पूरा संसार था। Let's see 5th number question, which is last question of this exercise B. Your 5th number question is, what did a water rat tell the mole about the wide world? Okay, तो what means क्या, did, so past indefinite tense helping word. The water rat means पानी में रहने वाला चूहा, tell means कहा, the mole means छछूंदर, about means बारे में, the wide world, it's mean wide means जंगली, world means दुनिया, okay, यह संसार। What did a water rat tell the mole about the wide world? Okay, it's mean water rat ने मोल से wide world के बारे में क्या कहा, पानी में रहने वाले चूहे ने छछूंदर से जंगली दुनिया के बारे में क्या कहा, ओके। योर 5th नंबर आंसर इज, अकॉर्डिंग टू द रेट, ओके, रेट के अनुसार, चूहे के अनुसार, द वाइड वर्ल्ड एग्जिस्ट बियॉन्ड दी wild wood. The rat had never seen the wide world and never wanted to go there. He warned the mole against it and advised him not to refer to that place again. Okay, according to the rat, it's mean चूहे के अनुसार, according means अनुसार, to the rat means चूहे के, according to the rat, it's mean चूहे के अनुसार, the wide world, it's mean जंगली दुनिया, जंगली संसार, existed, it's mean EXISTED, existed, it's mean होता है मौजूद था, okay, मौजूद था, beyond means परे, the wide world, it's mean जंगली लकड़ी, इट्स मीन होता है वाइल्ड वुड मीन्स बोल सकते हैं जंगली लकड़ी, ओके, इट्स मीन जंगल। तो अकॉर्डिंग टू द रैट द वाइड वर्ल्ड एग्जिस्टेड बियॉन्ड द वाइल्ड वुड, इट्स मीन रैट के अनुसार, चूहे के अनुसार जंगली लकड़ी के परे, जंगली लकड़ी के पार, ओके। वाइल्ड वर्ड एक्साइटेड है, इट्स एक्सिस्टेड है, इट्स मीन जंगली दुनिया मौजूद है, एक्सिस्टेड मीन सस्टेंट होता है स्थित होना, मौजूद होना, ओके।
तो रैट के अनुसार, चूहे के अनुसार, जंगली लकड़ी के परे, जंगली लकड़ी के पार, ओके, जंगली लकड़ी के उस साइड, जंगली लकड़ी के को पार करने के बाद क्या स्टेट है, क्या एग्जिस्टेड है, तो वाइड वर्ल्ड, ओके, जंगली दुनिया, ओके। द रैट हैड नेवर सीन द वाइड वर्ल्ड, ओके, तो चूहे ने कभी भी वाइड वर्ल्ड नहीं देखा था, जंगली दुनिया नहीं देखी थी, एंड नेवर वांटेड टू गो देयर, और कभी भी वहाँ पे जाना नहीं चाहता था, ओके। ही वांट मोर, और उसने क्या किया, रैट ने मोल को वांट किया था, ओके, मोल को उसने चेतावनी दी, अगेंस्ट इट, इसके विरुद्ध, ओके, एंड एडवाइज्ड हिम, और उसे एडवाइस किया, उसे सलाह दी, ओके, नॉट टू रिफर टू दैट प्लेस अगेन, कि उस बारे में दोबारा कभी उल्लेख ना करे, उसके बारे में कभी बात ना करे, ओके। सो स्टूडेंट्स, वी हैव completed this exercise B, and I hope you must have understood this exercise B. You have no problem in any answer of any question of this exercise B, okay. And let's see exercise C. Now we are going to solve exercise C. Your exercise C is think and answer. Think means विचार करिए, and means और answer means उत्तर दीजिए. First number question is, the rat helped the mice and guided him about unknown things. Why do you think guidance is important in life? Okay. The rat helped the mole. Okay. It's mean चूहे ने छछूंदर की मदद की, and guided him about unknown things. Unknown things it's mean अपरिचित चीज़ों, ओके। गाइडेड मीन्स मार्गदर्शन किया, सही रास्ता दिखाया, पथ प्रदर्शक किया, ओके। तो चूहे ने छछूंदर की मदद की उसे अपरिचित चीज़ों के बारे में बताने और के बारे में मार्गदर्शन करने की, ओके। तो चूहे ने छछूंदर की मदद अपरिचित वस्तुओं के, ओके, ना जाने वाली, मतलब जिसके बारे में वो नहीं जानता था, उन थिंग्स के बारे में गाइड करने की हेल्प की, ओके। तो चूहे ने छछूंदर की अपरिचित चीज़ों के बारे में मार्गदर्शन करने की मदद की। व्हाई डू यू थिंक गाइडेंस इज इम्पॉर्टेंट इन लाइफ? आपको क्या लगता है कि गाइडेंस हमारी लाइफ में क्यों इंपॉर्टेंट है? ओके, गाइडेंस इट्स इन मार्गदर्शन करना, पथ प्रदर्शन करना हमारी लाइफ में, हमारे जीवन में क्यों इंपॉर्टेंट, क्यों महत्वपूर्ण है? ओके, तो फर्स्ट नंबर आंसर इज गाइडेंस मीन्स गिविंग समवन एडवाइस एंड सपोर्ट, ओके। तो स्टूडेंट, गाइडेंस का मीन है पथ प्रदर्शक करना, मार्गदर्शन करना, किसी को सही रास्ता दिखाने का मतलब है गिविंग समवन एडवाइस, किसी को एडवाइस देना, किसी को सलाह देना, ओके, एंड सपोर्ट, और किसी का सपोर्ट करना, ओके। गाइडेंस मीन्स गिविंग समवन एडवाइस एंड सपोर्ट। तो गाइडेंस का मीन है पथ प्रदर्शक या मार्गदर्शन का मतलब है किसी को सलाह देना और उसको सपोर्ट करना, उसकी सहायता करना, ओके। Guidance helps us to feel supported and to make informed decisions, okay। जो गाइडेंस होती है, पथ प्रदर्शक होता है, सही रास्ता होता है, मार्गदर्शन होता है, वो हमारी मदद करता है हमें सपोर्टेड फील करने के लिए, हमें सहायक फील करने के लिए, ओके, एंड टू मेक इन्फॉर्म्ड डिसीजन, और हमारे सही निर्णयों को हमें सही निर्णय लेने के लिए हमारी मदद करता है। मोर ओवर प्रॉपर गाइडेंस हेल्प्स अस, और ज़्यादातर जो प्रॉपर गाइडेंस होते हैं, उचित जो मार्गदर्शक होते हैं, पथ प्रदर्शक होते हैं, वो हमें हेल्प करते हैं, हमारी मदद करते हैं टू मेक बेटर प्लान। इट्स मीन अच्छी योजनाओं को बनाने के लिए, फॉर आवर प्रोजेक्ट, हमारे प्रोजेक्ट के लिए अच्छी प्लान्स को बनाने के लिए, अच्छी योजनाओं को बनाने के लिए, एंड हेंस वी कैन अचीव आवर गोल्स, और इस प्रकार हम अपने गोल्स को, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, ओके। सो स्टूडेंट्स, लेट्स सी सेकंड नंबर क्वेश्चन, विच इज लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज। योर सेकंड नंबर क्वेश्चन इज, द रैट वार्न्ड द मोल about the unknown world, okay। Do you think the rat is right about the exploration of new places? Okay, it's mean कि the rat warned the mole, okay, about the unknown world, कि अपरिचित दुनिया के बारे में चूहे ने छछूंदर को चेतावनी दी थी, okay। And डू यू थिंक, आपको क्या लगता है, आप क्या सोचते, दी रैट इज़ राइट, चूहा सही है, अबाउट द एक्सप्लोरेशन ऑफ न्यू प्लेसेस। इट्स मीन कि आपको क्या लगता है, आप क्या सोचते हैं कि चूहा नए स्थानों की खोज के बारे में सही है, जैसा कि रैट ने एक्सप्लेन किया कि वाइल्ड वुड के बाद में क्या आता है, वाइल्ड वर्ड आता है, ओके। और तो इट्स मीन ये सही है कि जंगली लकड़ी के पीछे जंगली दुनिया होती है, इट्स मीन जंगल में जंगली दुनिया होती है, ओके। सो स्टूडेंट्स, योर सेकंड नंबर आंसर इज, आई थिंक द रैट इज़ राइट, ओके। मुझे लगता है, मैं सोचती हूँ कि चूहा सही, ओके। अबाउट द एक्सप्लोरेशन ऑफ न्यू प्लेसेस, बिकॉज बियॉन्ड द वाइल्ड वर्ल्ड जनरली सिचुएटेड वाइल्ड world, okay। And if rat or mole went there to know more about for that place than any wild animal could have done harm to them, okay। I think, मुझे लगता है, मैं सोचती हूँ दी रैट इज़ राइट, ओके, कि चूहा सही है। अबाउट द एक्सप्लोरेशन ऑफ न्यू प्लेसेस, इट्स मीन मुझे लगता है कि चूहा नए स्थानों की खोज के बारे में सही है, ओके। एंड बिकॉज मीन्स क्योंकि बियॉन्ड दी वाइल्ड वुड जनरली सिचुएटेड में स्थित होता है वाइल्ड वुड, ओके। बियॉन्ड मीन्स के परे, को पार करने पर, दी वाइल्ड वुड इट्स मीन जंगली लकड़ी, जनरली मीन्स प्राय या आमतौर पर, सिचुएटेड में स्थित होता है, वाइल्ड वर्ड इट्स मीन जंगली दुनिया, ओके। एंड इट्स मीन कि क्योंकि
लकड़ी से परे जंगल के पार आमतौर पर या प्रायः जंगली दुनिया स्थित होती है। ओके, इफ़ रैट और मोल वेंट देयर, अगर चूहा या शशुंदा वहाँ पे जाते टू नो मोर फॉर दैट प्लेस, उस प्लेस के बारे में, स्थान के बारे में और अधिक जानने के लिए, देन एनी वाइल्ड एनिमल कुड हैव डन हार्म टू देम, तो कोई भी जंगली जानवर ने नुकसान पहुँचा सकता है, अपने हार्म पहुँचा सकता है। ओके, तो स्टूडेंट रैट और मोल ये भी हमारे एनिमल थे, ये भी जानवर थे। ओके, बट जो इनसे बिग एनिमल है जैसे एलिफेंट हो गया, लॉयन हो गया, बियर हो गया, ये इनको हार्म पहुंचा सकते थे अगर ये उस प्लेस के बारे में, वाइल्ड वर्ल्ड के बारे में और ज़्यादा जानने के लिए वहाँ पे जाते। ओके, तो स्टूडेंट्स योर सेकेंड नंबर आंसर इज़ कि मुझे लगता है कि चूहा ने स्थानों की खोज के बारे में सही है क्योंकि जंगली लकड़ी से परे, ओके, जंगल के पार, ओके, आमतौर पर ये प्रायः जंगली दुनिया स्थित होती है। ओके, और अगर चूहा या छछूंदर उस जगह के बारे में और जानने के लिए वहाँ जाते हैं तो कोई भी जंगली जानवर ने नुकसान पहुँचा सकता था। क्लियर? सो स्टूडेंट्स, वी हैव completed this exercise C and I hope you must have understood this exercise C. Okay, so students, we have completed our 2 days topic. We have completed exercise B and C and I hope you must have understood both exercise. You have no problem in any exercise. Okay, and students, today's classwork is that note down exercise B, answer these questions, and exercise C, think and answer of this chapter for the river bank in your fair English literature notebook with your best handwriting. It's a 2 days classwork. And students, your homework is that learn exercise B and C of chapter 4 from your fair English literature notebook. It's a 2 days homework. आपका क्लासवर्क है कि आपको एक्सरसाइज बी और सी अपनी फेयर इंग्लिश लिटरेचर की नोटबुक पे नोट डाउन करनी एज इट इज। फर्स्टली मेंशन CW, डेट, चैप्टर नंबर, चैप्टर नेम, exercise B heading, answer these questions. Okay, and last write down these questions of the exercise B with your best handwriting. अपनी सबसे अच्छी हैंडराइटिंग के साथ आपको ये सबसे अच्छी हैंडराइटिंग से आपको ये एक्सरसाइज भी नोट डाउन करनी। एंड आफ्टर दिस आपको एक्सरसाइज सी एज इट इज नोट डाउन करनी है अपनी फेयर इंग्लिश लिटरेचर की नोटबुक पे। फर्स्टली में से CW, डेट, चैप्टर नंबर, चैप्टर नेम, हेडिंग, एक्सरसाइज सी, थिंग एंड आंसर, एंड देन राइट डाउन बॉट क्वेश्चन आंसर ऑफ दिस एक्सरसाइज सी। ओके, तो आपको एक्सरसाइज सी नोट डाउन करनी है अपनी फेयर इंग्लिश लिटरेचर की नोटबुक पे। ओके, ये आज आपका क्लास वर्क, आपका होमवर्क कि आपको एक्सरसाइज बी और सी अपनी फेयर इंग्लिश लिटरेचर की नोटबुक से लर्न करनी है। ओके, so students, I hope you must have understood your classwork and homework. You have no problem in your classwork and homework. Okay, so all students, complete your classwork, note down this exercise B and exercise C. Okay, note down these exercise B and C of this chapter for the river bank in your fair English literature notebook and send me your work here. Thank you.